आजकल के लोग कफ सिरप को भी नशे के लिए यूज कर रहे हैं। जैसे अफ्रीका के जिम्बाब्वे में कफ सिरप की स्मगलिंग चलती है और इंडिया में भी इलीगल तरीके से विदाउट प्रिस्क्रिप्शन इसे बेचा जा रहा है। देखो, खांसी के सिरप में अल्कोहल और ड्रग का भी यूज किया जाता है, लाइक कोडीन। लेकिन क्यों? फर्स्ट, अल्कोहल सिरप को प्रिजर्व रखने और ड्रग सॉल्युबिलिटी के लिए यूज करते हैं। सेकंड, कोडीन ये मॉर्फिन ड्रग का ही एक टाइप है। ये ब्रेन के कफ सेंटर को सुप्रेस करता है, जिससे खांसी आना बंद हो जाता है। लेकिन कभी कभी कफ सिरप को लंबे समय तक यूज करने से आपको भी नशा हो सकता है और इसे अचानक छोड़ देने से आपकी बॉडी नशेड़ियों की तरह रिएक्ट करेगी, मतलब कि विड्रॉल सिंड्रोम। तो दोस्तों, कफ सिरप के इंग्रेडिएंट में अगर अल्कोहल और कोडीन लिखा हो तो उसे डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन से ही खरीदें और उसे केयरफुली यूज करें। और नेक्स्ट वीडियो के लिए सब्सक्राइब और कमेंट जरूर कर देना।